अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे गांव में बारिश हुई है और मेरे साथ मेरे कज़न है और वो फुटबॉल खेलेंगे, तो चलिए देखते हैं कि कैसे फुटबॉल देखते हैं। हमारे गांव में बारिश हो रही है, इधर पानी जमा हुआ है। अब हम इधर फुटबॉल खेलने लगे हैं, तो आप देखते जाइए और करते जाइए। तो फुटबॉल का गेम शुरू करते हैं, तो आइए मजा होगा।